आज हम लोग देखेंगे टीआर। जो टर्न है, जो हमारा 1 टर्न है 3.5 किलोवाट कैसा हुआ, हम लोग इसको आज डिस्कस करेंगे। सो टर्न 2 टाइप का होता है। ये जो टर्न है फर्स्ट यूनिट, ये जो टर्न और ये टर्न, ओके। जो एससी में टर्न यूज होता है उसका जो वैल्यू है 907 kg और ये PON जो है ये 1000 kg। जो एससी वाला टर्न हम लोग एयर कंडीशन में इस वाला टर्न हम लोग यूज करते हैं। देन ये वैल्यू कैसे आया कि 1 टर्न हम लोग का 1.5 किलोवाट क्यों कैसे आया, मैं आप डिस्क्रिप्शन कर रहा हूं। फर्स्ट 1 टर्न क्या है, 1 टर्न डेफिनेशन क्या है, क्योंकि ये हमारा आइस है। इस आइस को एक रूम के अंदर 0 डिग्री सेल्सियस में 24 आवर्स रखने के बाद जितना कूलिंग मेरे को मिलेगा, दिस इज कॉल्ड टर्न, और उसका वैल्यू है 3.5 किलोवाट। उसके पास हमारा 1 टर्न जो है 12,000 BTU। BTU क्या है, ब्रिटिश थर्मल यूनिट। इसका मतलब है जो ब्रिटिश थर्मल यूनिट, उसका क्या है, द अमाउंट ऑफ हीट टू राइज द टेम्परेचर 1 डिग्री वाटर टू फ़ारेनहाइट, दिस इज कॉल्ड BTU। हमारा जो 1 टर्न होता है 12,000 BTU होता है। जो BTU क्या है, हीट को हम लोग, जो हीट है हमारा, उसको क्या करते हैं, उसका टेम्परेचर को राइज करने के लिए 1 पाउंड ऑफ वाटर हम लोग क्या करते हैं, उसको डिग्री ऑफ फ़ारेनहाइट बोलते हैं। उसके बाद हमारा जो यह कैलकुलेशन कैसे आया, जो 1 टर्न है हमारा 1055 जूल, इसको हम लोग कैसे कन्वर्ट करेंगे, 1 टर्न इक्वल टू मेरा 12,000 BTU इंटू मेरा 1005 जूल डिवाइडेड बाई, मैं बोला कि 24 आवर्स या आवर में मिनट में कन्वर्ट करता हूँ। उसके बाद उसको मैं सेकेंड में कन्वर्ट करता हूँ। जो मैं सेकेंड में कन्वर्ट करने के बाद मेरे को आ जाएगा 3600 सेकेंड। लगभग 1 टर्न इक्वल टू मेरा आ जाएगा, ये कट होकर आ जाएगा मेरा 210 किलो जूल पर सेकेंड। उसको जब मैं किलोवाट में कन्वर्ट करता हूँ 1 TR इक्वल टू मेरा आ जाएगा 3.5 किलोवाट। जब इसको मैं किलोवाट को फिर से मैं क्या करता हूँ, वाट में कन्वर्ट करता हूँ, 1 TR इक्वल टू 35। ओके, ये पूरा मेरा जो डिस्क्रिप्शन है कि 1 टर्न क्या है, जो 1 टर्न का वैल्यू क्या है, कैसे मेजर होता है, हम लोग को अभी आ गया कि 1 टर्न जो है मेरा 3.5 किलोवाट है। ये एक्चुअली जो 1 टर्न का वैल्यू एक्चुअली स्पेसिफिकेशन हुआ है कि मेरा जो 1 टर्न जो है मेरा 3500 वाट है, 3.5 किलोवाट है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे कि एसी कैसे काम करता है, क्या क्या फंक्शन है और कंपोनेंट का क्या काम है, क्या वर्किंग है। थैंक यू।